बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपको बाज़ार जैसे बहुत मज़ेदार दही बल्लियाँ बनाकर दिखाने लगी हूँ, जो खाने में बेहद मज़ेदार, बच्चों और बड़ों के सभी की बेहद पसंदीदा डिश। तो देखने में भी मज़ेदार है। इसके लिए मैंने 3 आलू बॉयल किए थे और तकरीबन 1 पाव बल्लियाँ इनको मैंने भिगोकर पहले रखा था, जो नरम हो गई थी। फिर इसमें चाट मसाला 2 टेबलस्पून वो डालने के लिए ये मैंने बाउल के अंदर रखा। एक खीरा काट कर ये छोटे छोटे कतलों में, और एक आधा टमाटर और बंद गोभी और प्याज एक बड़े साइज़ का। इस प्याज को मैंने भिगोकर ठंडे पानी में रखा हुआ था। और दही मैंने पैकेट वाला यूज़ किया था, आप जो उनसे मर्ज़ी कर सकते हैं। इसको दही को मैंने फेंट लिया था, अच्छी तरह से बीट कर लिया था। फिर ये आलू और फलियों को मिक्स कर लें और चाट मसाला इसके अंदर ऐड कर दें। तो ये बंद गोभी जो इस शेप में काटी हुई है, ये प्याज भी, तो आप लोग जो सी शेप आपको अच्छी लगे वो आप उस हिसाब से काट लें। मैंने इस तरह की शेप की काटी हैं। तो ये सारी चीज़ें मिक्स कर लेनी है। ये जो इसमें चाट मसाला मिक्स कर लेना, खीरे मिक्स करके अच्छी तरह से। तो फिर ये जो बीट किया हुआ योगर्ट है, दही है, इसको मैंने इसके ऊपर डाल दिया था। वो जिसने जिस हिसाब से खानी है उसी मिकदार में वो दही अपने जो आलू बल्लियों में डाल लेगा, जो खाने में बेहद मज़ेदार है। तो काइंडली ये जैसे देखने में मज़ेदार लग रही हैं, ऐसे खाने में भी मज़ेदार है। तो आप लोग इस तरह का ये जो चीज़ें मैं डिशेस बनाती हूँ, तो देखने के लिए मेरा चैनल काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मिल सके। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत आसान रेसिपी है। तो ये फिर थोड़ा सा मैंने टमाटर ऊपर गार्निश कर दिया और चिली फ्लेक्स गार्निश की थी, और थोड़ा सा धनिया, तो जो इसको और ज़्यादा खूबसूरत बना रहा है। ये जैसे खूबसूरत नज़र आ रहा है, खाने में भी बेहद मज़ेदार था। तो इस तरह की रेसिपीज़ आपको मिलती रहेंगी मेरे चैनल से। तो इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ। तब तक दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।